अब दोनों शुरू हो गए। देखो अब वो ये एक बड़ा ब्रीडर लेके आया हूँ, ये बकरी हीट के अंदर है। मेरा ये जो ब्रीडर है ये अब तक हीट भी नहीं आ रहा था, क्रॉस नहीं कर रहा था, लेकिन अब जब मैं ये लेके आया हूँ वो उसके पीछे लगा था, इसको मस्ती आने शुरू हो गई है। अब दोनों शुरू हो गए। देखो अब वो अब बढ़ गई है, वो देखो इकट्ठी हो गई है। जब ये वो हीट के अंदर है ना, हीट के अंदर होने की वजह से वो अल्हम्दुलिल्लाह अब जो है ना क्रॉस हो गई है। तो ये तगड़ा ब्रीडर है जो अभी मैं लेके आया हूँ। ये मेरा ब्रीडर है खूबसूरत, हालांकि इसमें उल्लू के पट्टे ने ये जो है ही क्रॉस नहीं कर रहा था। अब मजबूर है मुझे वो लाना पड़ा क्योंकि मैंने ये नस्ल तैयार करनी थी। अब वो भी अच्छी नस्ल है, वैसे वो भी माड़ी नस्ल नहीं है, तो इस वजह से चलो किसी तरह वो क्रॉस हो जाए। अब ये 2 दफा वो क्रॉस हो चुकी है, अब ये सारा दिन इससे खेलता रहे। ठीक है चलो, इसकी वजह से, उसके मुश्क की वजह से, उसकी स्मेल की वजह से मेरा ये ब्रीडर भी चलो स्मेल में आ जाएगा, ये भी कोई हीट करने लग जाएगा, अल्लाह करेगा। और ये भी छोटा ब्रीडर तैयार होने वाला है, इसके अंदर भी थोड़ा वो जोश जज्बा आ जाएगा, चलो गैरत आ जाएगी इनके अंदर भी।